إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وقال جل وعلا في مقام آخر ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم ومن قتل نفسه بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامة رواه البخاري. حاضرين جماعة جان یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہے. ہم زندہ ہیں, سانس لے رہے ہیں, دنیا دیکھ رہے ہیں, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. جان کو ضائع کرنا, اپنے ہاتھ سے اپنی جان کو مار دینا, خودکشی کرنا, یہ ہماری شریعت میں بہت بڑا گناہ ہے. آخر سوال یہ ہے خودکشی گناہ کیوں؟ جی ہاں, خودکشی بہت بڑا گناہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جان یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, تو نعمت کو ضائع کرنا, نعمت میں خیانت کرنا غلط اور حرام ہے. نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا, اللہ نے جان دی ہے, زندگی دی ہے, اس زندگی کے بارے میں سوال ہوگا, تو اپنی جان کی حفاظت کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. اب اگر کوئی شخص اپنی جان گنوا دے, جان برباد کر دے, اپنے آپ کو مار ڈالے, تو حرام کر رہا ہے, گناہ کر رہا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے سے منع فرمایا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, تم اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو, نقصان مت ڈالو. ہم انسان ہیں, کھرے اور کھوٹے کے درمیان تمیز کرنے کی ہمارے پاس صلاحیت ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. ہم عقل و شعور والے ہیں, اللہ تعالیٰ اگر یہ بات قرآن میں نہ بھی بیان کرتا تو یہ بھی یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ ہم انسان عقل و شعور والے ہیں, نقصان اور ہلاکت اور فائدے میں ہم فرق کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں, نقصان میں نہ ڈالو, یعنی اپنے آپ کو خود برباد مت کرو. اللہ رب العالمین نے یہ فرماتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, اپنے آپ کو قتل مت کرو, اپنی جان مت مارو, اپنا قتل مت کرو. اِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا, یاد رکھو اللہ رب العالمین تمہارے ساتھ بہت مہربان ہے, خودکشی مت کرو.
अपने आप को तबाह मत करो। हमारी शरीयत में दूसरों की जान मारने से, कत्ल करने से मना किया है। आप अंदाजा लगाइए, कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है, दूसरे का खून बहाना संगीन जुर्म है, तो अपना कैसे कत्ल कर सकते हैं, अपना कैसे जान तबाह कर सकते हैं, अपनी जान कैसे तबाह कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नेक बंदों की सिफात कुरान करीम बयान फरमाई, कहा वला यक्तुलून नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक। मोमिन बंदे वो हैं जो दूसरे का नाहक खून नहीं बहाते, नाहक तरीके से, नाजायज तरीके से किसी का खून नहीं बहाते। जब हमारी शरीयत में दूसरे का खून बहाना हराम है, दूसरे का कत्ल करना मना है, दूसरे की जान मारना हराम है, तो अपनी जान कैसे मार सकते हैं। खुदकुशी गुनाह है, इसलिए भी कि जब बंदा खुदकुशी करता है तो वो गोया कि नाउम्मीद हो चुका है अपनी जिंदगी से, अपने मसाइल में बिल्कुल उलझ चुका है। नाउम्मीदी कुफ्र है, कैसे भी हालात हो, कैसे भी मामलात हो, जैसे भी जिंदगी हो, कभी भी इंसान को नाउम्मीद नहीं हो रहा है। नाउम्मीदी हमारी डिक्शनरी में, हमारी शरीयत में है ही नहीं। नाउम्मीदी को शरीयत ने कुफ्र करार दिया है। अल्लाह की रहमत से काफी बंदे नाउम्मीद होते हैं। नाउम्मीद ये मोमिन के लिए जेवा नहीं है। मोमिन की पहचान ये कि वो हमेशा अल्लाह ताला से खैर की उम्मीद रखता है, अल्लाह से खैर की तवक्कु रखता है। जिंदगी जैसे भी गुजर रही हो, परेशानी में हो, दुख में हो, अलम में हो, तकलीफ में हो, बीमारी में हो, तंगी में हो, जैसे भी जिंदगी गुजर रही हो, हमें ना उम्मीद नहीं होना है। अल्लाह की मदद, अल्लाह की नुसरत, अल्लाह की ताईद बंदे को कभी भी हासिल हो सकती है। तो जो बंदा खुदकुशी करता है वो नाउम्मीद हो चुका होता है, जबकि हमें तालीम दी गई है कि नाउम्मीदी कुफ्र है। खुदकुशी करने वाला बेसब्री का मुजाहरा करता है, सब्र नहीं करता है, और हमें क्या हुक्म दिया गया है, सब्र करो। खुदकुशी गुनाह क्यों है? गुनाह इसलिए भी है कि बंदा खुदकुशी करके बेसब्री का मुजाहरा करता है, सब्र नहीं करता है। मुसीबत आई, परेशानी आई, तकलीफ आई, बीमारी आई, हमें हुक्म है कि सब्र करें, सब्र करें, अल्लाह के फैसले को माने। और खुदकुशी करने वाला इंसान ना तो सब्र करता है और ना तकदीर पर ईमान रखता है। तकदीर पर ईमान रखे तो हमारी आधी उलझने तकलीफें दूर हो गई, हम अल्लाह के फैसले को माने। आज हम मुसीबत में है, परेशानी में है, तकलीफ में है, सब्र करें, अल्लाह की कदा व कदर को माने, अल्लाह के फैसले को माने। अल्लाह ने तकदीर में जो मुकद्दर कर दिया है उसको हम तस्लीम करें, इसी में हमारे लिए भलाई है। इसी तरह खुदकुशी हराम क्यों है? खुदकुशी हराम इस वजह से है कि हमारी शरीयत में मौत की तमन्ना करने से मना किया गया है, मौत मांगने से मना किया गया, हराम है। हम मौत नहीं मांग सकते। बहुत सारे लोग बीमार होते हैं, तकलीफ में होते हैं, गुर्बत में होते हैं, या खानदानी लड़ाई में है, उलझे में है, डिप्रेशन में है, मौत मांगते हैं, मौत दे दे, मौत दे दे। हमारी शरीयत में मौत मांगना भी हराम है। ला यतमन्नयन अहदुकुमुल मौत, खबरदार तुम्हें से कोई मौत की तमन्ना ना करे। मौत की तमन्ना करना, मौत मांगना, ये बद्दुआ है और ये जायज नहीं है। कोई मुसीबत आई मौत की बद्दुआ कर रहे, मर जाए तो अच्छा है, मरते क्यों नहीं, अल्लाह मौत क्यों नहीं देता है, इस तरह की उल्टी चीज बातें करते। हमारी शरीयत में मौत की तमन्ना करने से मना किया गया है, तो खुदकुशी कैसे कर सकते हैं? जब मौत की तमन्ना करना बहुत बड़ा गुनाह है, तो खुदकुशी करना उससे भी बड़ा संगीन गुनाह है। तो ये कुछ असबाब हैं जिनकी वजह से हमारी शरीयत में खुदकुशी को हराम करार दिया गया है। ये हराम मौत है। अच्छा, इंसान मायूस कब होता है? खुदकुशी की जरूरत क्यों पड़ती है? आदमी गलत कदम क्यों उठाता है? गलत अपनी जिंदगी के बारे में गलत डिसीजन क्यों लेता है? उसके कुछ असबाब है। पहला सबब है कि आदमी मकरूज हो जाता है, कर्जा ले लिया हुकूमत से, बैंक से, इधर उधर से कर्जा ले लिया, कर्ज के बोझ तले दबे दबे जा
सोचता है चलो जिंदगी से बिल्कुल परेशान हो गए, खुदकुशी कर ले, खत्म हो जाएगा मामला। तो कर्ज की वजह से लोग खुदकुशी करते हैं। दूसरी वजह है जिल्लत रुसवाई की वजह से, इज्जत नीलाम हो गई, अब सब उठा करके जीने के काबिल नहीं रहे समाज में, खुदकुशी कर लेते। गुर्बत की वजह से खुदकुशी करते, खाने के लिए पैसा नहीं, अनाज नहीं, बैंक बैलेंस नहीं, रकम नहीं, दौलत नहीं, खुदकुशी को अपना जरिया बना लेते। कुछ लोग गुनाहों की वजह से गुनाह में डूबे हुए, शैतान ने भड़काया, कहा तुम इतने बड़े गुनाहगार हो, तुम्हारी मफ़िरत नहीं है, वो सोचते गुनाह की बोझ में दबे हुए हैं, खुदकुशी कर ले, जान आजाद हो जाएगी। इसको मुआवजा के फितरे में लोग खुदकुशी करते हैं। कहीं किसका चल रहा था, लड़की पसंद थी और फिर वो कहीं उसकी शादी हो गई और ये इश्क नाकाम हो गया, ये बड़ी तमन्नाओं में था कि मेरी शादी इससे होगी, लेकिन शादी उसकी कहीं और हो गई, अब वो जिंदगी से लाउम्मीद होकर खुदकुशी कर लेता है इश्क की वजह से। नाकाम साथियों की वजह से खुदकुशी, शादी हो गई, शौहर अच्छा नहीं मिला, खातून जज्बात में है, अपने शौहर से परेशान है, खुदकुशी कर लेती है। याद रहे याद रहे, खुदकुशी मसले का हल नहीं है। परेशानी है, तकलीफ है, जुल्म है, तकलीफ है, बीमारी है, याद रहे कि ये खुदकुशी मसले और परेशानी का हल नहीं है, बल्कि ये खुद मुसीबत है। शायर ने कहा, अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, अब घबरा के ये कहते हैं मर जाएंगे, तकलीफ है, परेशानी है, घर में झगड़ा चल रहा है, शौहर की जाती है, तो क्या है, अब तो कहते हैं कि घबरा के, अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे। सवाल ये है, हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है, मरने के बाद हिसाबो किताब होगा, पूछा जाएगा। तो लोग परेशानी की वजह से, तकलीफ की वजह से ये तो कहते हैं, अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, यानी खुदकुशी कर लेंगे, मर के भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे। हमारा ईमान क्या है, मरने के बाद जिंदगी खत्म नहीं होती, कोई मर गया तो हम ये ना समझे जिंदगी खत्म हो गई, दुनिया की ये जिंदगी 60 साल 70 साल, और आज तो बीमारियों का दौर है, परेशानियों का दौर है, लोग कोई 30 साल मर रहा है, कोई 35 साल मर रहा है, कोई 40 साल मर रहा है, मौत कोई ठिकाना नहीं। मरना ये जिंदगी के खात्मे की दलील नहीं है, ये दुनिया की जिंदगी अधूरी है, नाकिस है, मुख्तसर है, थोड़ी है। अरे मरने के बाद तो असल जिंदगी शुरू होती है, मरने के बाद असल जिंदगी की शुरुआत होती है। कोई ये न समझे कि मर गए तो मसला खत्म, मसला खत्म नहीं, मरने के बाद से ही जिंदगी शुरू होती है, अब वो असल जिंदगी है, वहां हिसाब होगा, किताब होगा, पूछा जाएगा जिंदगी के बारे में, आमाल के बारे में, गुनाहों के बारे में, सब पूरी जिंदगी का मामला अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में खुल जाएगा, हिसाब होगा, पूछा जाएगा, अगर अमल अच्छा जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, और अगर अमल बुरा रहा जहन्नम में ढकेल दिया जाएगा। खुदकुशी करने वाला इंसान, अपनी जान को बर्बाद करने वाला इंसान, जैसे दुनिया में तबाह होता है, मरने के बाद आखिर में तबाह होता है, ये मसले का हल नहीं है। खुदकुशी बहुत बड़ा गुनाह है, और ये हमारे समाज में खवातीन की तरफ से ये मिलता है, घर में इख्तलाफ का इंतजार है, शौहर की तरफ से तकलीफ है, कहते हैं खुदकुशी जहर खा लूंगी, जान दे दूंगी, दे दो जान, क्या नुकसान है तुम्हारा, अपना नुकसान करोगी, अपने आप को तबाह करोगी, इम्तिहान में नाकाम हो गए नौजवान, फेल हो गए इम्तिहान में, खुदकुशी खुदकुशी कर लेते। अरे मेहनत करो, जिंदगी से हारो मत, जिंदगी अनमोल है, बड़ी कीमती है, जिंदगी से कभी मत हारो, हौसला मत तोड़ो, जितने भी चैलेंजेस आओ, जितने भी परेशानियां आए, डट कर मुकाबला करो, हिम्मत करो, मेहनत करो, कोशिश करो, सब्र से काम लो, जब्त से काम लो, इंशाल्लाह जरूर तरक्की मिलेगी और ये परेशानी छट जाएगी। अंधेरा, अंधेरे का वक्त बहुत ज्यादा नहीं होता है, उजाला है, अंधेरा शाम में होगा,
रात आएगी, लेकिन ये अंधेरा हमेशा नहीं रहेगा, तकलीफ और परेशानी हमारी हमेशा नहीं रहेगी। खुदकुशी हमारी शरीयत में बहुत संगीन गुनाह करार दी गई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, वमन कतल नफ्सहु बिशय्इन फिद दुनिया उद्दिब बिही यौम अल क़ियामा, बुखारी शरीफ की रिवायत है। जो आदमी दुनिया में किसी भी चीज से अपनी जान बर्बाद कर दे, जैसे भी जिस भी तरह, जहर खा ले, गोली मार ले, ट्रेन के नीचे सो जाए, सड़क के नीचे सो जाए, सड़क पर सो जाए, पानी में छलांग लगा दे, समंदर में बह जाए, जैसे भी अपने जान को बर्बाद कर दे, अपनी जान को तबाह कर दे। वमन कतल नफ्सहु बिशय्इन फिद दुनिया, जो दुनिया में अपने नफ्स को कत्ल कर दे किसी भी चीज से, अपनी जान बर्बाद कर दे किसी भी चीज से, उस जीव भी यौमुल क़ियामा, वैसे ही क़यामत के दिन से अजाब दे जाएगा, अजाब दे जाएगा। लोग सोचते हैं कि खुदकुशी कर लेंगे, नजात मिल गई, जिंदगी खत्म हो गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन उसे उसी तरह अजाब दिया जाएगा। सही बुखारी की रवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन तरद्दा मिन जबरिन فقتل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا فيها ابدا। कहा जो आदमी पहाड़ से लुढ़क करके गिर के मर जाए, पहाड़ की बुलंदी पे चढ़े और अपनी जान गंवा दे, कहा वो आदमी जहन्नम में होगा और हमेशा पहाड़ की बुलंदी से जहन्नम में गिरता रहेगा, हमेशा गिरता रहेगा। जो जैसे मरा है ऐसे ही जहन्नम से अजाब दिया जाएगा। सोचिए, अगर जिसमें एक कांटा चुभ जाए, जिसमें एक कांटा चुभ जाए, या डॉक्टर इंजेक्शन लगा दे, चलते हुए पैर पर ठोकर लग जाए, आदमी तिलमिला उठता है, आदमी तिलमिला उठता है, कितनी तकलीफ पहुंचती है। क्या जान निकलती है तो तकलीफ नहीं पहुंचती है? फिर ये तकलीफ तो ऐसी है कि मरने वाला उसको महसूस करता, कोई किसी को बता नहीं पाता है। दुनिया में कोई आता नहीं कि बताया कि मैं ऐसे मरा था, मुझे इतनी तकलीफ पहुंची थी। मौत की तकलीफ है, बड़ी संगीन तकलीफ है। अगर जिसमें कांटा चुभता है तकलीफ होती है, ठोकर लगता है तकलीफ होती है, पूरी रूह जिसमें निकलती है कितनी तकलीफ होती है। आदमी तो एक मरदा मरता है, लेकिन जो आदमी खुदकुशी करता है, पहाड़ की बुलंदी से अपने आप को तबाह करता है, हमेशा हमेशा जहन्नम से यही अजाब दिया जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वमन तहस्सा सुम्मन फक़त्ल नफ्सहु फसुम्मु फी यदिही यतहस्सा फी नार जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा। जो जहर पी करके मर जाए, आम सी बात है, आम सी बात है, लोगों में फैसला बन गया, परेशानी आए, घर में झगड़ा हुआ है, तलाक हुआ, बीवी कहती है जहर जहर खा लूंगी, जहर इतना सस्ता, जिंदगी इतनी सस्ती है। कहा जो आदमी जहर खा के मर जाए, कयामत के दिन जहन्नम की आग में हमेशा वो जहर खा करके मरता रहेगा, वही उसका काम है, वही उसका अदाब है। हमेशा वो जहर खाएगा, हमेशा मरेगा, हमेशा जहर खाएगा, मरेगा, हमेशा जहर खाएगा, उसी उसकी अजा दे जाएगा। वमन कत्ल नफ्सहु बिहदीसतिन फहदीसतुहु फी यदिही यजहु फीहा बिबतनिही फी नार जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा। जो आदमी लोहे से, हथियार से, धारदार चीज से अपने पेट को फाड़ दे, अपने आप को तबाह कर दे, तो वो नेजा, हथियार, औजार उसके हाथ में होगा, वो हमेशा जहन्नम की आग में अपने पेट को फाड़ेगा, पेट में मारेगा, घोपेगा। यानी जो औजार से घोप करके हमला करके अपने आप को तबाह करता है, वही हथियार, वही औजार, वही सामान जहन्नम में उसे अजाब दे जाएगा, हमेशा हमेशा। हदीस में जो कहा गया हमेशा अजाब दे जाएगा, क्योंकि खुदकुशी करने वाला बहुत बड़ा मुजरिम है, बहुत बड़ा गुनहगार है। अगर आदमी हलाल समझ करके खुदकुशी करता है तो इस्लाम से बाहर है, वो इस्लाम में नहीं हो। जो आदमी हलाल समझ के खुदकुशी करता है वो इस्लाम से निकल गया, जन्नत में होने जाएगा, हमेशा से जहन्नम में रहेगा। और अगर वो ईमान पर था और खुदकुशी करके गुनाह कर लिया, तो उसका हिसाब होगा तब अल्लाह के हवाले, अल्लाह ताला चाहे तो अजाब दे या चाहे तो माफ कर दे, अल्लाह ताला माफ करने वाला भी है। लेकिन खुदकुशी बहुत संगीन गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने
एक आदमी का जनाजा लाया गया, कान खोलकर के सुनो, एक आदमी का जनाजा लाया गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, मुस्लिम शरीफ की रवायत है। उतिय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिरजुल क़त्ल नफ्सहु बिमशाक़िस, एक ऐसे आदमी को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया जिसने बर्छी से, नेजे से, धार धार हथियार से अपने आप को तबाह किया था, मार दिया था अपने आप को, खुदकुशी कर लिया था। फलम युसल्लि अलैहि, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाई। भाई इससे बड़ी बदहमी कोई है? इससे बड़ी बदकिस्मती कोई है? इससे बड़ी कोई कयामत है कि रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे आदमी की जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाई है जिसने खुदकुशी करके अपने आप को हलाक किया है? इसलिए हम सबको चाहिए कि हम इस गुनाह की संगीनी को समझें, सब्र की कोशिश करें, सब्र करें। या नमाज और सब्र के जरिए से अल्लाह की मदद तलब करो, खुदकुशी से बचो, नमाज की पाबंदी करो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह पर भरोसा करो, मुसीबत और परेशानी में सब्र का सहारा लो, कुरान की तिलावत करो, तौबा का इंतजाम करो, जिक्र अज़कार की पाबंदी करो, बुरी सोहबत से बचो, उलमा की सोहबत से हिजरत करो, नेक लोगों के साथ रहो, मस्जिद से जुड़ो, मस्जिद में जो दीनी बातें बयान की जाती है उसको सीखो, सुनो, समझो और गुनाहों से अपने आप को बचाओ, शैतान के शर से बचो, ताऊत का एहतमाम करो और इसी तरीके से इसराफ और फजूल खर्ची से बचो, क्योंकि बहुत सारे मामलात में खुदकुशी के जो सबब बनता है वो यही माल है, कर्जा ले लिया है, पैसा नहीं है, फजूल खर्ची कर रहा है, पैसा नहीं है, कर्ज ले रहा है और जब मांग रहा है नहीं मिल रहा है तो जब प्रेशर पड़ता है तो सोचता है कि कर्ज की अपने कर्ज से अपने आप को बचाने के लिए जान को तबाह कर देता है। हम सब की ये जिम्मेदारी बनती है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने जख्म उठाए, कितनी परेशानियों को हटा, सहाबा इकराम की सीरत को पढ़ें, कितना सब्र किया है। आज हमारे पास परेशानी आती है, मुसीबत आती है, तकलीफ आती है, बीमारी आती है, हम सब्र नहीं कर पाते हैं और जान दे देते हैं। कोई डूब रहा है, कोई पंखे में लटक के जान दे रहा है, कोई दर्द में लटक के जान दे रहा है। पढ़े लिखे लोग, बड़े बड़े लोग, गरीबों की बात नहीं की जा रही है, बड़े बड़े लोग, मानदार लोग जो दौलत में और शोहरत में नाम रखने वाले, वो भी अपने आप को संभाल नहीं पाते और खुदकुशी कर रहे हैं। ये शैतानी चाल है। देखिए शैतान ये चाहता है कि इंसान को कैसे जहन्नम में ढकेला जाए। शैतान चाहता क्या है, मैं जहन्नम में जाऊं तो मैं अकेले क्यों जाऊं, लेके सबको जाऊं। बुरी मौत से बचो, बुरी मौत से बचो। शैतान की चाल ये है कि वो इंसान को जहन्नम से करीब करना चाहता है, जहन्नम में दाखिल करना चाहता है। हम इंसान है, समझदार है, हमारे पास इतनी समझदारी तो होनी चाहिए कि हम शैतान के वसवसे को, शैतान के शर को समझ सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको कहने और सुनने से कहीं ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, परेशानियों में सब्र की तौफीक अता फरमाए और हम सबको हर किस्म के शर से, परेशानी से, मुसीबत से, बीमारी से सबकी हिफाजत फरमाए, बुरी मौत से सबकी हिफाजत फरमाए, दुनिया जब तक जिंदा रखे ईमान और तौहीद पर सबको कायम रखे। इलाहा आलमीन हमें जो बीमार है अल्लाह तशे पर कामनाता फरमाए, जो परेशान है उनकी परेशानी को दूर फरमाए, जो तंगदस्त है उनकी तंगदस्ती को दूर फरमाए, हमारे माल में औलाद में अल्लाह बरकतता फरमाए और हम सबको और आप सबको सारे मुसलमानों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, जहन्नम की आग से बचाए, अज़ाब क़ब्र से बचाए, दज्जाल की फितने से बचाए और हम सबको जन्नतुल फिरदौस में दाखिल नसीब फरमाए। मैं रब्बुल आलमीन अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा।